हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। आज हम अपने RX के लिए एक यूज़फुल मॉडिफिकेशन कर रहे हैं। मॉडिफिकेशन ही बोल सकते हो उसे। जो गियर लीवर का जो शिफ्टर रहता है वो हम चेंज करने वाले हैं। ये वाला जो शिफ्टर है ये मैंने मंगवाया था, ये हम गाड़ी में फिट करने वाले हैं। जो कंपनी का रहता है वो भी अच्छा रहता है, पर इससे थोड़े से शिफ्टिंग स्मूथ हो जाती है। और अगर वाइब्रेशन वगैरह होता है वो पूरे ज़ीरो हो जाते हैं, क्योंकि ये पूरा टाइट बैठता है। तो अभी हम गैरेज में आ चुके हैं। अभी गैरेज में सर नहीं है, सर आने के बाद इसको इंस्टॉल करते हैं। देखते हैं जैसे बहुत सारे मेरे दोस्तों के गाड़ियों में भी लगा हुआ है। लेट्स सी हाउ इट्स वर्क। ये पूरा अभी डिसमेंटल कर दिया है। अभी यहाँ पे ये बिठाना है। सो गाइस, फाइनली अपना फिटिंग हो चुका है। अपन ने गैरेज पे किया था पर वो उतना प्रॉपर नहीं हुआ था। वो यहाँ पे भी पीछे इस जगह पे अटक रहा था। उसकी मार्किंग भी पड़े, मैंने जब गैरेज से गाड़ी लाते समय चलाई थी तब के, तो वो अटक रहा था। अभी मैंने इसको घर पे ही सेट किया है, एकदम प्रॉपरली अभी वर्क हो रहा है। थोड़ा सा इसमें प्ले है, यहाँ पे वो पीछे रबर का जो वाइसर आता है वो डालने से ये हो जाएगा ठीक। बाकी अभी चला के भी देखी मैंने गाड़ी, तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। थैंक यू गाइज, प्लीज़ डू सब्सक्राइब एंड इफ़ यू वांट दिस प्रोडक्ट प्लीज़ DM मी। नीचे डिस्क्रिप्शन में इंस्टा की ID मेंशन कर दूंगा, वहाँ पे मुझे DM कर दीजिए। 250 रुपीज़ का प्रोडक्ट है, प्लस शिपिंग चार्जेस लगेंगे।